तो हेलो व्हाट्सअप गाइस, स्वागत है आपका मेरे गेमिंग चैनल। तो कैसे हैं आप सभी? तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। और आज का चैलेंज है गाइस, हम आज सिर्फ ओनली पिस्ता चैलेंज करने वाले हैं, वो भी टीडीएम के अंदर यार। तो चलो शुरू करते हैं यार। तो गाइस आज पहले मैं पकड़ रहा हूँ पिस्तौल और यूएमपी मैंने गिरा दिया है। तो गाइस मुझे लगा कि सामने में एनिमी है, और अगर मैं चलते चलते देखा तो मुझे फायर पड़ा थोड़ा सा, तो मुझे लगा कि आगे एनिमी है। पर फिर थोड़ा देर के बाद मुझे साइड में फायर पड़ा, तो मैं फिर आगे चला गया और मुझे लगा कि फिर साइड में है। तो गाइस सामने से मार डाला। तो हमारी बेइज्जती करते हुए अब हम फिर से यूएमपी गिरा देते हैं और पिस्तौल पकड़ लेते हैं। तो गाइस पिस्तौल पकड़ चुके हैं अपन लोग अभी। और मुझे आ गया था बहुत ही गुस्सा, मुझे मारना था उस वाले ब्लैक वाले बंदे को। तो मुझे वो मिल ही नहीं रहा था कहीं भी। फिर हम तो गिरा यार, पर उठा ही नहीं सकते, तो क्या करें। तो गाइस अभी यहाँ पे एनिमी है, तो इसको मारने की कोशिश की, पर पीछे से मार डाला इस वाले बंदे ने। क्या करे बोलो, चलो छोड़ो, चलेगा और मारेंगे जैसे भी करके। ठीक है चैलेंज लिए ही गाइस। तो गाइस ये वाला बंदा आ गया, तो मुझे इसको बहुत आया गुस्सा, तो मार डाला इसको मैंने आराम से। तो गाइस मैं सामने गया और मेरे फोन में दोस्त ने बोला कि मुझे तू इसको मार, तो मैंने मार डाला यार। और क्या बोले, मजा आया। मुझे फिर से आ गया था जोश। तो गाइस मैंने सोचा कि मैं इस वाला मार डालूंगा। तो क्या हुआ देखिए, जोश में होश खो दिया मैंने। पर आप ऐसी गलती कभी मत करना गाइस। मैंने जो सी गलती ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस कभी मत होना यार, जोश भी मत लेना। अब मुझे लगा कि मैं क्योंकि और डैमेज पड़ा होगा, तो ये मार दूँगा उसको, और मार ही दिया गाइस। क्योंकि तो यहाँ पर हो चुका है हमारा 3 फिनिश। तो गाइस देखते हैं अभी क्या होता है। और गाइस यहाँ पर सामने में ऐसे एनिमी था, हमारा इस वाले दोस्त मार चुका है, तो मुझे लगा फिश को मार डालूंगा। तो यहाँ पर ब्लैक वाला था जिसने मुझे पहले ही मारा था यहाँ पर, तो मैं इसको मार डाला। तो मैं बदला पूरा होते हुए, और यहाँ पर मेरा क्या हुआ, इसने कहाँ से मार डाला, और मैं दोस्त ने शायद इसको ही मार डाला। तो चलो सही है, चलेगा, कोई टेंशन नहीं है। और अभी देखते हैं क्या होता है अभी, और कहाँ जा जाता है। और एक ब्लैक वाला एनिमी वहीं पर ही है, और जो वाइट वाला था वहीं पर वही है। तो मुझे लगा कि इसे जाकर मार डालूंगा, तो देखते हैं मार पाएंगे। तो गाइस हम चले गए, और गाइस हम पंजर के पीछे एक है, तो इनको मारते मारते पीछे से एक मार डाला, और एक अच्छी बेइज्जती करा ली अपने भाई ने आपके साथ। चलो देखते हैं अभी क्या होता है। अभी फिर से मैं अपनी बेइज्जती कराता हूँ या मारता हूँ किसी एक को भी। मैंने बिना मतलब का फ्री फायर दिया, और फिर उन दोनों ने ऐसे मुझे लगा कि उनको मार देंगे मुझको, पर हमारा नंबर 4 बंदा आएगा, तो इससे मुझे तो साहस मिल गया। तो नंबर 4 ने मार डाला, उसने इतना फायर दिया था। तो चलिए कोई टेंशन नहीं है मुझे। तो चलिए देखते हैं अभी क्या होता है। मुझे लगा कि यहीं पर वर्ल्ड है, तो हाँ यार सो के बैठा हुआ था बंदा, और हमारे यहाँ पर 5 किल हो गए इसको मारते हुए। और देखते हैं अभी क्या होता है। यहाँ पर M4 पर मैं ले नहीं सकता, बहुत ही दुख की बात है। और यहाँ पर बंदा था, तो उसको मेरे दोस्त ने मारा नंबर 3 ने। तो चलिए कोई टेंशन नहीं है कि मैं ज़्यादा फायर भी नहीं देता। इस वाले बंदे को मैंने मारने की कोशिश की, पर मार नहीं पाया यार। क्या बेइज्जती करा रहा हूँ मैं अपनी, फुल बेइज्जती यार मैं अपनी करा रहा हूँ। तो गाइस इस वाले बंदे को मैंने आराम से मार डाला, उसने पकड़ा था वीर अच्छा गन। और इस वाले बंदे को मैं मारने की कोशिश किया, पर ना मुन्ना ना, तुमसे ना हो पाएगा। तो फिर मुझे लगा जोश आ गया, गुस्सा, तो मारने चला गया, मैं मार के रहूँगा। तो मार दिया हम लोगों ने 3 किल करते हुए। तो चलो इस ट्रिपल किल के लिए हमको एक लाइक तो बनता है यार, लाइक कर दो यार। जब मैं अपने लाइक मारते मर ही गया है। तो चले कोई टेंशन नहीं, हमारा 32 किल्स है, अपोनेंट का 23 किल्स हो चुका है। तो हम फिर से पकड़े पिस्तौल। तो गाइस अभी देखते हैं इस बार मार पाता नहीं मारता नहीं यार, मार नहीं पाया, कैसे नहीं पता नहीं गाइस। ऐसे अपोनेंट वाले मुझे ज़्यादा डैमेज दे दिया, हेड पर लगाया ऐसे उसने। तो देखते हैं वो अभी बचे हैं, और 5 लेफ्ट बचे हैं हमारा किल होने के। तो हम सर विनर मैच नहीं कर सकते। देखते हैं मेरा किल चुरा लिया गया गाइस। तो फिर मुझे मार भी दिया गया, तो मुझे बहुत सारा गुस्सा आ गया था, और मैंने सोचा कि मार रहा हूँ सबको भी। पर गाइस मैं यहाँ गुस्से में आया था, पर बंदे ने मुझे मारा, उस फाइट हुए बंदे ने, जिसको मैंने इतनी बार मार चुका हूँ। ये कहाँ घुस रहा था वो अंदर, पता ही नहीं गाइस। और गाइस हमारा विक्ट्री होने के लिए सिर्फ और 2 किल बचे हैं अभी, और 1 ही किल बचा है। और गाइस शायद से नंबर 4 किल कर, उसके सामने ही सोया हुआ एक बंदा, क्योंकि मैंने किल के ऊपर
नंबर 4 वाले क्लिक कर। तो मेरी वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब कर देना, और यदि आपको और ऐसे वीडियो चाहिए तो कमेंट भी कर देना गाइस। थैंक्स फॉर वॉचिंग, गुड बाय।